अरहतो सम्मा संबुद्धस नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा बुद्धं शरणं गच्छामि धम्मं शरणं गच्छामि संघं शरणं गच्छामि द्वितीयं पि बुद्धं शरणं गच्छामि तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि द्वितीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि तृतीयं ते दुग्धं शरणं गच्छामि तृतीयं ती धं शरणं गच्छामि तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि पाणाति पाता वेरमणि सिखा पदं समादियामि पाणाति पाता, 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 पाता वेरमणि सिखा पदं समादियामि अदिन्न दाना वेरमणि सिखा पदं समादियामि कामे सुमिच्छा चारा वेरमणि सिखा पदं समादियामि

संगम नमः मी। अभी आपने बोलना मैं जैसा बोलूंगा जैसा, बोलो। हाथ जोड़िए। कुछ न कुछ बड़ी अभी थोड़ी। खाली लागत लगा था तुमने? हाँ, जुटे बोलो। सब दुख आपने बोलो। सब दुख निस्तारण सच्ची करण थाये। आसावा, सहपा देतमेदे सत्व दुख स्वच्छीकरब्त सत्व दुख निसरणा स्वच्छकरण आसाव गृहत्वा दिन मेदंते साधु साधु किंबर्पण भगवान बुद्ध के चरण कमलों से पावन पवित्र हुई इस पे आज हमारे वर्षावास का काल चल रहा है बहुत पवित्र मास चल रहा है और इस पवित्र मास में बहुत ही युवा अवस्था में जो कि अभी बीस पच्चीस तीस हजार रुपये महीने की कमा सकते हैं हजार रुपये दिन का कमा सकते हैं आई टी के प्रमुख आद्यक्ष रह चुके बीमार में ऐसे कृष्णा को आज आप सबके साक्ष्य से मतलब मुंबई के इस नाला सुपारा नगरी में हम सभी जो वंदना संघ है जहाँ पे हर संडे को मॉर्निंग में सवेरे आठ बजे आते हैं हमारे कामले जी जो मैत्री यूट्यूब चैनल चलाते हैं तो इस मैत्री यूट्यूब चैनल पर लाइव हो रहा है तो आप लोग कृपया जो यहाँ बुद्ध वंदना जो होती है वो पूरी बुद्ध वंदना फरित्राग पाठ के नाम से और मैत्री पाठ के नाम से मैत्री ना वो भगवान जी कामले भी यहाँ पर बहुत हमारा सहकार्य करते जो कि पुस्तकालय विक्रेता भी है पुस्तकालय उनका खुद का मैं तो समझता हूँ चलते फिरते पुस्तकालय <laughs> उनके पास किताबें बहुत रही थी तो ठीक है अभी आगे आइए केसा जोड़िए लोमा, लोमा नखा दंतो तोचो केसा लोमा नखा दंतो तोचो केसा लोमा नखा बंतो तोचो साधुपात्र <laughs> ना कर ले कर आज़ा, आज़ा, पहना कर लेकर आते हैं पाँच मिनट में पीछे जाकर पहना कर लेकर आते हैं जब तक पादुरी चाचे आप कुछ कोई बात करिए या कोई म्यूजिक कुछ बात करें लीजिए दादा हम दो मिनट में आ रहे हैं राय नवाचा चुप्ते नमा दंग नमा मेरी

सावक संगो साम पटी पल्लो भगवतों सवक संगो यदि संतारीयुगा ने अट पुष पूग भगवतो सावक संगो ङ्गो मे शरणं वन् एतेन स च वचेन ओतु मे जयमङ्गलम् उत्तमङ्गेन वन्दे विविधांतू रतन संग समानते <coughs> <coughs> या ठिकाणी बसून घेत एकच मिनिट जास्त नाही एक मिनट आपण शेवटची गाठ कथा गटांच्या काळामध्ये जेव्हा पहिली धम्मदिक्षा झाली आहे का तुम्हाला कुठे झाली कुठे झाली पंचवर्गीय भिक्खू संघाला पहिली धम्मिक्षा ते त्या पाचही पाच काय होते ब्राह्मण होते परिवार करते पण ब्राह्मण होते नाही ते नाही तसं पंचवर्गीय म्हणजे वेगवेगळ्या वर्गातले होते तर तेव्हा म्हणजे भगवान बुद्धाने कधी वंशवाद काय वर्णवाद हे मांडलं नाही आधी आपण पाहतो भारतामध्ये किती जाती आहेत मला सांगायचं तात्पर्य हे की पाच ब्राह्मणाने जेव्हा दीक्षा घेतली त्यानंतर सुनीत सारखा एक मेहतर काय त्याला दीक्षा दिली आम्रपालीला दीक्षा दिली काय बरेच आहेत की भगवान बुद्धांनी कधीच भेद नाही केला डाकू असतील अंघोलीमाल डाकू असेल पाच ते चोर असतील सांगायचं तात्पर्य मी उल्लेख यासाठी करत आहे की एस टी कास्टमधून म्हणजे आपल्याच पण आपण जसे महाराष्ट्रातले कोण आहोत महार, महार पूर्वीचे पूर्वाश्रमीचे <coughs> कर्नाटकमध्ये होल्यार एम पीमध्ये बल्ला तसे पीमध्ये चमार किंवा जाटव हे आहे आणि त्या समाजातून आता ते पूर्णपणे बुद्धी झालेले आहेत असे मी जाईल करतो सर्वांनी आनंद आता ते बौद्ध झालेले आहेत आणि बौद्धमध्ये एक भिक्षू झालेले आहे श्रमण झालेले आहे ते बुद्ध आज आजपासून अडीच हजार वर्षापूर्वी बुद्धाने जे पाऊल उचललं होतं ते पाऊल त्यांनी पहिलं पाऊल उचललेलं आहे तर ते त्यांना निर्वाणाचा साक्षात्कार हो असं आपण सर्वांनी मंगलमय कामना करायची आहे आणि आज ते आज भिक्षुबंध और मतलब सामने बन गए सबंध बने आप भिक्षु नहीं भिक्षु माने आजीवन जब आप उपसंपादा करोगे एक दो तीन साल के बाद गुरु के समक्ष रहकर उनकी सेवा कर कर तभी आपको उपसंपादित किया जाता है कि आप भिक्षु बनने के लायक हो या नहीं हो आपका व्यवहार देख देखा जाएगा आपका स्वभाव देखा जाएगा आपकी सेवा देखी जाएगी आपका दान भाव शील भाव सब देख कर फिर आपको उपसंपादित करके फिर आपको दीक्षा दिक्षा दीजिए आप त बोलना तो सब अभी नहीं अच्छा तो इनका नामकरण कर देते है ना भगवान बुद्ध के मतलब जो भी आता है वो सबसे पहले भगवान बुद्ध गाथा नहीं बोलते थे या कुछ बहुत सारा विधि नहीं करते थे माल को भगवान बुद्ध ने क्या का येही भिक्कवे ये तू आता काय झालास भिक्षू झाला संपला विषय तुझा राग गळून पडला तुझा गर्व गळून पडला माल माल। माल तर आंघोली डाकूला म्हणजे किती लोक घाबरायचे प्रजा प्रसिद्धित राजा थरथर कापाचं नाव घेतलं का अंघोली माल भगवान म्हणतात राजा इथे आंघोली माल दिसला तर काय करशील प्रसिद्धित राजा तलवारच काढली बाहेर काय सांगा म्हणजे रूप बदलून आला असेल भिक्षू तुम्ही आला असेल इथे परत हारामारी करेल कोणाला मारे भगवान म्हणता जाईल राजा पहिल्यांदा ती तलवार ठेवा खाली अंघोलीमाल पुढे आला म्हणजे राजन आता मी तो अंघोली माल नाही आहे तर मी बुद्ध धम्माच्या शासनामध्ये भिक्षू झालेलो आहे तर अशा हेतू लोकांचा प्रवास आहे खूप सारा बोलण्यासारखा आपण दररोज ऐकता दररोज या बुद्धाच्याच पदस्पर्शाने पावन झालेल्या स धम्मभूमीमध्ये सुपारक नगरीमध्ये नाला सुपारामध्ये धम्मपदाचे वाचन सुरू आहे रोज सायंकाळी संध्याकाळी सात ते आठ शनिवारी विशेष सहा ते आठ आणि रविवारी विशेष ही तर तुमची परंपरा आहे तुमच्या लोकांची हे तुम्ही गेल्या वीस ते पंचवीस वर्षापासून अखंडितपणे वा ऊन असो पावसाळा असो उन्हाळा असो हिवाळा असो मी येता येता सामनेरान संगित कि आठ बज गए अभी हमको वंदना नहीं मिलेगी तो आठ बजे वहां का टाइम ही है आठ बजे शुरू कर देते कोई आए अगर नहीं आए बहुत अच्छी बात है इस बात के लिए हा टाइम का बंधन लोग आज का पे पांच तो आज से इनका नाम बनते आनंद रखते आपका नाम क्या रहेगा भिक्षु जीवन में बनते आनंद तो ये सभी को आपका परिचय दीजिए आज से मेरा नाम बनते आनंद ना है नमो बुदय जय बुद्ध आज से मेरा नाम बनते आनंद है ठीक है आता कोणला काय बोलायचं आप या परी

यहाँ सभी बड़ी बहनें, बड़ी छोटी बहनें जो भी हैं सभी कार्यकर्ता हैं सभी बैठे हुए हैं और मैं सभी से मैंने गैदरिंग से बोलती हूँ और हमने काफ़ी यहाँ पर काम किया है हमने काफ़ी काम किया है और आ, हमने काशी राम साहब जी के का, साथ काम किया है हमारी उम्र 19 साल थी तब हम उनके साथ काम थे। और इस बात को आप वो न लेके जाएंगे मैं राजनीतिक बात कर रही हूँ मैं अपना परिचय दे कि मैंने क्या किया और कहते हैं जिस समाज का इतिहास नहीं होता वह समाज कभी शासक नहीं बन पाता है क्योंकि इतिहास से प्रेरणा मिलती है और प्रेरणा से जागृति होती है और जागृति से सोच बनती है और सोच से ताकत बनती है और ताकत से शासक बनता है कहना चाहती हूं हमारा इतिहास है बहुत पुरातन इस इतिहास है लेकिन हम जिन्होंने नारा दिया आज वो पीछे क्यों है क्योंकि मनोवादियों के आसपास रहेंगे तो हम ऐसे ही दुखी रहेंगे हमें सबको इकट्ठे होना है हमारे नेता हो या हमारे कार्यकर्ता हो या मैं और मैं अंत में आपको अपना थोड़ा सा और परिचय दे देती हूं हमने रमा भाई अंबेडकर फिल्म बनाई थी उसका नाम है पूरा मदर ऑफ इंडिया रमा भाई अंबेडकर मदर ऑफ इंडिया ये हमने पंद्रह साल पहले रिलीज की थी जिसका लीड मैंने किया था और सावित्री बाई फूले हमारी फिल्म आधी हो गई है जिसमें एडिटिंग वगैरह सब हो चुका है किसी को गाने लिखने आते हो तो वो गाने लिखे हमारी फिल्म के लिए और उसको मुझे लगता है जल्द ही हम पुणे में शूट करेंगे जय भी नमो बुद्धाए आप लोगों से मिलने का मुझे जो मौका मिला है आज मेरे जो भिक्षु बने हैं इनकी वजह से मिला है यहाँ पर नाला सुपारा में मैंने मुंबई से लेके दिल्ली तक पैदल यात्रा की है धम्म यात्रा चैत भूमि से शुरू करी थी और छब्बीस अली रोड दिल्ली में बाबा साहब के बंगले पे समाप्त की थी और झंडा वाला जो अम्बेडकर भवन है मैंने जहाँ बाबा साहब ने उनकी नींव रखी थी तो वहाँ पर मेरा प्रोग्राम हुआ था मैंने वहाँ पर धम दीक्षा ली छः जून को 2011 में यात्रा की थी लेकिन मेरी कच्ची है अभी अभी दोबारा लूँगी जय भी मोहम्माए ठीक है अपन शेवर चीता कुशल सदा सची तोदी बुद्ध धर्म चरे सुचरित नम चरे धम्मचारी सुखं सेवि अस्मि लोके परं लतावता धम्मधरो यावता बहुभासति यो पम्पि सुत्वानं धम्मं पाये न पसति सवे धर्मधरो ओतियो धर्मं गति मे शरणं अय्यं बुद्धो मे शरणं वरम् एतेन सच्चवज्जे

सब बुद्धानुन धर्मानन संगा भावे सदा सोती भवन को आज स भोजन दान है